बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन अगले 2 रोज़ के दौरान पाकिस्तान भर का मौसम कैसा रहेगा। मुल्क के बेशतर इलाकों में टम्परेचर में इजाफा, धूप की शिद्दत तेज़, ख़तरनाक हीट वेव और मज़ीद ये कि बारिशों के नए सिलसिलों का आगाज़ कब होने जा रहा है। बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। तो वेदर लवर्स, मौसम की हर खबर से अल्लाह बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। आपके तौन का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अगले 48 से 72 घंटों के दौरान पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान समेत मुल्क के ज़्यादातर जनूबी और मैदानी इलाकों में मतला साफ़ रहेगा। धूप की शिद्दत मज़ीद तेज़, टेम्परेचर में इजाफा, टेम्परेचर 40 से 50 के राउंड रहेगा। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि आइंदा 24 से 48 घंटों के दौरान लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मुल्तान, अटक, जेला, मियांवाली समेत सुबह पंजाब, जबकि थरपारकर, जैकबाबा, सिब्बी, लड़काना, कराची, शहीद बेनज़ीराबाद, मीरपुर खास समेत सुबह सिंध, जबकि गवादर, ओमाड़ा, पसनी समेत सुबह बलूचिस्तान की बेशतर जनूबी और मैदानी इलाकों में मतला साफ़, धूप की शिद्दत तेज़, टेम्परेचर में इजाफा रहेगा। बेशतर इलाकों में टेम्परेचर 50 के राउंड रहेगा। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि इसी दौरान खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के भी बाज़ इलाकों में बादलों की लोकल डेवलपमेंट, लेकिन बारिश के खातिर का कोई इम्कान मौजूद नहीं, जबकि डेरा इसमाइल खान, लकी मरवल, टांग, वज़ीरिस्तान समेत जनूबी खैबर पख्तूनख्वा के भी बेशतर इलाके शदीद गर्मी की लपेट में रहेंगे। हाज़िर हूँ नई रिपोर्ट के साथ, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।